यार ये देखो यार ट्रक मशीन उतर रही है इसमें से, अभी दिखाता हूँ आपको। देखो यार ट्रक कैसे हो रखा पूरा आगे से यार, देखो मशीन उतर रही है नीचे, देख कैसे उतरती है यार। जो मशीन होती है ना पॉपलेन कौन सी होती है, इस तरीके से उतरती है। अब ट्रक देखना कैसे नीचे आएगा, ये देखो। मैं तुम अरे यार कितनी खतरनाक तरीके से उतरती है मशीन ये नीचे। अब देखना, मैं पहली बार देखा यार ट्रक कैसे पूरी ऊपर। अब देखना नीचे उतरेगी, आ गई भाई नीचे।